हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एक्यूप्रेशर फॉर यू। मैं डॉक्टर सुभाष चंद्रा आज आपको सर्दी में होने वाले कफ और कोल्ड के एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताऊंगा, जिन पॉइंट्स का इस्तेमाल करके आप सर्दी में होने वाले कफ और कोल्ड से अपना बचाव कर सकेंगे। सर्दी के मौसम में आप लोग सूखी खांसी से पीड़ित हो जाते हैं तो आप एक्यूप्रेशर पॉइंट जो आपकी कोहनी के पास में आता है, जिसे LU5 कहा जाता है, अगर उस पर कलर लगाकर सर्दी के मौसम में अपना सूखी खांसी से बचाव कर सकते हैं। मौसम में आप लोगों को खांसी हो जाए और उसमें बलगम आने लगे तो उसके लिए आप एक्यूप्रेशर पॉइंट LU10 पर कलर लगाकर उसको ठीक कर सकते हैं। आपको सर्दी के मौसम में बलगमी खांसी हो जाए तो आप ये जो कोहनी के पास है, इस बिंदु को हम लोग LU5 बोलते हैं, जो एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, जिस पर आप अगर ब्राउन कलर लगा दें और कुछ दिन ब्राउन कलर इस सर्कल के बीच में इस तरह से लगाते रहें तो आप अपनी बलगमी खांसी से रिलीफ पाएंगे। यह बिंदु आपकी कोहनी के सेंटर से 1 इंच बाहर की तरफ होता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर सर्दी मौसम में आपको ड्राई कफ हो जाए, जिसे सूखी खांसी भी कहते हैं, तो उसके लिए हमारा जो एक्यूप्रेशर पॉइंट LU10 जिसकी लोकेशन इस प्रकार है, अगर आप इस पॉइंट पर कुछ दिन लगातार रेड कलर लगाएंगे तो आप अपने सूखी खांसी से रिलीफ पा जाएंगे। लेकिन यह ट्रीटमेंट आपको कुछ दिन लगातार करना पड़ेगा और इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ केवल आपको लाल कलर लगाना है। यह बिंदु आप दोनों हाथ में होते हैं। जब भी यह ट्रीटमेंट लगाएं तो दोनों हाथ में एक साथ लगाएं, जिससे आपको जल्दी फ़ायदा होगा। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप किसी विशेष बीमारी पर कोई वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जिस पर हम एक वीडियो बना देंगे। नमस्कार।